दोस्तों, ये आदमी ने पंचर करने के लिए रोड में कील बिछा देता है। तब एक मोटरसाइकिल वाला आता है और उसका दोनों टायर पंचर हो जाता है। तभी मोटरसाइकिल वाला बोलता है, अरे यार, एकदम से दोनों टायर पंचर कैसे हो गया? जरूर कुछ गड़बड़ है। ये सोचकर पास वाला पंचर दुकान में जाता है और बोलता है, भाई साहब, मेरे बाइक का टायर एकदम से पंचर हो गया। आप ये बताइए एक पंचर का कितना लेते हो? तभी पंचर वाला बोलता है, भाई साहब, एक पंचर का 100 रुपए लेता हूँ। तभी बोलता है, 70 दूंगा, बना दो। तभी पंचर वाला पंचर बनाने लगता है और चालाकी से ट्यूब को कैंची से काट देता है और बोलता है कि भाई साहब, आपके ट्यूब तो कटे पड़े हैं, ये नया लगाना पड़ेगा। वहां से छुपा एक लड़का वीडियो बना रहा होता है और बोलता है, भाई, पंचर का आधे पैसा लूंगा नहीं तो भाई साहब को बता दूंगा। पंचर वाला बोलता है, ठीक है, और आधा आधा पैसा आपस में बांट लेता है। आगे क्या हुआ ये देखने से पहले वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में जय श्री राम जरूर लिख दे। उसके बाद मोटरसाइकिल वाला भाई साहब को भी उसका करतूत बता देता है और पंचर वाला आदमी को खूब पिटाई पड़ता है।